बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किचन विद मनहा में खुशामदीद। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन अल्फ्रेडो पास्ता। इसको वाइट सॉस पास्ता भी कहते हैं, इसको पेनी पास्ता भी कहते हैं। बहुत रिच होता है, न्यूट्रिशन वैल्यू इसकी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसमें क्रीम, चीज़, बटर और बहुत सा दूध भी इस्तेमाल होता है। और ये कि इसके इंग्रेडिएंट्स को एक बार हम देख लेते हैं। मेरे पास है पेनी पास्ता, एक बाउल है, तकरीबन एक पैकेट ही मैंने लिया है। एक प्याली में मेरे पास कैप्सिकम है, एक प्याली मेरे पास कटी हुई गाजरों की है, मेरे पास एक प्याली जो है उसमें चिकन क्यूब्स हैं, एक खाने का चम्मच मैंने मक्खन लिया है, 2 टेबलस्पून सोया सॉस है, 2 टेबलस्पून ही रेड चिली सॉस है, 1 टीस्पून मेरे पास नमक है, 1 टीस्पून सफ़ेद मिर्च और 1 ही टीस्पून मेरे पास काली मिर्च है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हम पास्ता में यूज़ करेंगे। ऑरिगेनो है हाफ टी स्पून, थाइम है हाफ टी स्पून और 2 टेबलस्पून मैंने ऑयल के यूज़ किए। व्हाइट सॉस बनाने के लिए हमें पार्मेजान चीज़ जो है वो 250 ग्राम्स चाहिए। 1 लीटर हम दूध लेंगे। 3 खाने के चम्मच मैंने मैदा यूज़ किया है और 2 खाने के चम्मच मेरे पास मक्खन के हैं। ब्लैक पेपर है 1 टीस्पून, व्हाइट पेपर है 1 टीस्पून, 1 टीस्पून मेरे पास कुटा हुआ लहसुन है और साथ में 1 टीस्पून मैंने नमक यूज़ किया है। 5 से 7 मिनट हम पास्ता को बॉईल करेंगे दरमियानी से हल्की आंच पर और साथ साथ चेक करते रहेंगे। जब आप देखें कि प्रॉपर गल गया है तो इसको हम स्ट्रेन कर लेंगे और इस पर कुछ ड्रॉप्स ऑयल के लगा के इसको रख देंगे ताकि ये चिपके नहीं। अब हम अपना वेजिटेबल और चिकन उसको प्रिपेयर करते हैं। 1 टीस्पून मैंने ऑयल डाला है और वो इसलिए डाला है कि बटर अगर हम डायरेक्ट डालेंगे तो मक्खन जो है वो जल जाता है। तो मक्खन को जो है वो जलने से बचाने के लिए थोड़ा सा ऑयल यूज़ किया है। मक्खन डालेंगे, इसको अच्छी तरह मेल्ट करेंगे। जब ये अच्छी तरह पिघल जाए तो हम अपना 1 कप चिकन जो है वो इसमें ऐड कर देंगे, चिकन क्यूब्स। चिकन जब अपना रंग चेंज कर ले, सफ़ेदी माइल हो जाए तो हम इसमें 1 टीस्पून नमक, सफ़ेद मिर्च और काली मिर्च ऐड कर देंगे। फ्राई करेंगे। सोया सॉस जाएगी, चिली सॉस डालेंगे, फ्राई करते रहेंगे। फ्लेम बहुत ज़्यादा स्लो नहीं है मेरा, मीडियम से थोड़ा हाई है। वेजिटेबल्स डाल दी हैं, गाजरें और शिमला मिर्च, उसको फ्राई कर रहे हैं ताकि थोड़ा सॉटे हो जाए। कवर कर देंगे इसको थोड़ी देर के लिए, 2 से 3 मिनट तक, ताकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। चीज़ को हम अच्छे से श्रेड कर लेंगे। देखिए श्रेड हो गई ये चीज़। अब हम वाइट सॉस बनाने लगे हैं। 1 टीस्पून मैंने ऑयल लिया है, उसी मेथड से फिर मैंने 2 खाने के चम्मच मक्खन इसमें ऐड कर दिया है। मक्खन जब अच्छी तरह से पिघल जाएगा तो इसमें हम गार्लिक डालेंगे, यानी कुटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन जब थोड़ा सुनहरी माइल हो जाए, सुनहरी से ब्राउन नहीं होने देना आपने, उसके आपने मीडियम रखना है। खुशबू बहुत अच्छी आने लगेगी और थोड़ा सुनहरी माइल जब लहसुन हो जाएगा, आप देखते हैं किनारों से हल्का सा ब्राउनिश हो रहा है, तो हम इसमें अपना मैदा ऐड कर देंगे। मैदे को भुनेंगे। जब बड़ी सूंधी सी खुशबू आने लगी तो फिर 1 लीटर जो दूध है वो हम ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके। एकदम से आपने सारा दूध ऐड नहीं करना और इस लेवल पर आपने आंच को बिल्कुल हल्का रखना है और मुसलसल दूध को हिलाते रहना ताकि इसमें गुठलियां ना पड़ जाएं। अगर गुठली बन जाएगी तो आपकी व्हाइट सॉस खराब हो जाएगी। नमक डालेंगे हम इसमें, काली मिर्च और सफ़ेद मिर्च डालेंगे, मिक्स करेंगे और इसको मीडियम आंच पर, दरमियानी आंच पर हम इसको पकाते रहेंगे ताकि आहिस्ता आहिस्ता हमारी सॉस गहरी हो जाए। देख रहे हैं आप सॉस कितनी अच्छी सी गहरी हो गई है, कोई गुठली नहीं है इसमें, बिल्कुल स्मूथ है। अब हम इसमें श्रेड की हुई चीज़ डालेंगे जो हमने ग्रेट करके रखी थी। मिक्स करेंगे। कुछ लोग जो है वाइट सॉस में क्रीम यूज़ करते हैं, तो कम बजट रखने के लिए मैंने इसको दूध और मैदे से बनाया है। सेम टेस्ट आता है। अगर आप क्रीम यूज़ करना चाहते हैं तो आप क्रीम यूज़ कर सकते हैं। 1 लीटर के करीब तकरीबन आपकी क्रीम जाएगी। इसमें पास्ता ऐड करेंगे बॉईल करके जो हमने रखा था, मिक्स करेंगे। बहुत अच्छा अरोमा आ रहा है। वेजिटेबल्स जो हमने कुक करके रखी थी चिकन के साथ वो ऐड करेंगे इसमें, मिक्स करेंगे 1 से 2 मिनट के लिए। हमारा मज़ेदार सा पास्ता बस अब तकरीबन रेडी हो चुका है। ऑरिगेनो डालेंगे इस पर
ऑरिगेनो का भी अरोमा बहुत अच्छा लगता है। जी, तो हमारा पास्ता रेडी है सर्विंग के लिए। डिश आउट करेंगे हम इसको। अब ज़रूर ट्राई कीजिएगा। टाइम के साथ हम इसको गार्निश करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए किचन विद मिन्हा को सब्सक्राइब करें। अपना फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।